Okay, so see over here. So in last meeting, I have done one mistake, right? It should be 2x minus 15, but I have taken 2x minus 5, right? So I got wrong answer. So right answer is 25 meter. So thank you, Ananya and Pragna, for correcting me. Now let us see question 8 and question 9. Question number 8. I think any student has used annotation. Wait. Ah, yes. Okay. Now, question number 8 and 9, your last two doubts of this exercise. Then we'll begin 10M 4.3. The product of two consecutive negative integers, okay, so product of two consecutive negative integers is 1122. Product of two consecutive negative integers is 1122. What are the numbers? चलो सो जैसा हमने इन क्लास एक्सरसाइज में किया था उसी टाइप का क्वेश्चन है स्टूडेंट्स. वहां पे दोनों पॉजिटिव नंबर दिए थे आपको, अब यहाँ पे नेगेटिव नंबर दिए हैं. सो फर्स्ट लेट अस अज्यूम दोस नंबर्स. सो हु विल हेल्प मी टू अज्यूम दोस नंबर्स? टेल मी, इफ वन नंबर इज एक्स देन अदर नंबर विल बी, बोलो. यस राइट. सो लेट टू कंसेक्यूटिव negative numbers b x and x plus 1 respectively, right? So here product of these numbers is 1122. So therefore x into x plus 1 is equal to 1122, isn't it? So here if I simplify, so this will become x square plus x is equal to 1122. So it will become x square plus x minus 1122 equal to 0. Now I have to factorize 1122 such that difference of this factor should be 1, isn't it? So let us try to factorize this. So if I factorize 1122, such that difference of the factors should be 1. So 1122. We will go step by step. We are 2 ko dur kar rahe hain. So 2 5s are 10, 2 6 are 12, and then 2 1s are 2. Now 5 plus 1 6. So here you can get hint of 11. 11 into 51. And 51, so you all know that 17 3s are 51. So now you are having all its factors. Now try different permutation combinations. Ab alag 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 combination try karo, socho. So if I multiply, definitely 11 and 17, two are big numbers. So 17 ko koi ek number ke saath le leta hu, 11 ko koi number ke saath leta hu. From 11 and 17, 17 is higher number. From 2 and 3, 2 is lower number. So 17 aur 2 ka combination kar raha hu, 11 aur 3 ka combination kar raha hu, right? Because answer nearby aana chahiye. So 11 into 2 is, or 11 into 3 is 33, and 17 into 2 is 34. So in dono ka difference aapko mil jayega 1. Aur middle term ki sign hum kise denge? 34 ko. So it will be plus 34 minus 33. And since our leading coefficient is 1, so we can write directly, therefore it will become x square plus 34x minus 33x minus 1122 equal to 0. चलो इन दोनों में से अगर मैं x कॉमन निकाल रहा हूँ, सो इट विल बी x प्लस 34 माइनस 33 कॉमन निकाल रहा हूँ, x प्लस 34 इक्वल टू 0. चलो सो देयरफॉर अब अगर x प्लस 34 कॉमन निकाल रहा हूँ, सो हियर x माइनस 33 इक्वल टू 0. सो आई विल बी हैविंग आइदर x इक्वल टू माइनस 34 और x इक्वल टू 33. चलो दोनों में से कौन सा एक्सेप्टेबल होगा?
Should I take 33 or minus 34? Okay, x will be minus 34. So x is minus 34 or x is equal to 33. So here x is equal to 33 is not acceptable. Okay. Because x is negative number. So here we will take x equal to minus 34. So if x is minus 34, so next number will be? So x is minus 34, therefore x plus 1 will be minus 34 plus 1 is equal to minus 33. So your final answer will be required integers are 34 and minus 33. Is it clear now? So this is your question number 8. Let us see question number 9. And then we can start tandem 4.3. A garden measuring 12 meters by 16 meters is to have a pedestrian pathway installed all around it, increasing the total area to 396 square meters. What will be the width of pathway? Okay, it is a good question. A garden measuring 12 meter by 16 meter. So, chalo, patavat pehle garden banate hain. Okay. So, suppose this is our garden. Garden ke dimensions aapko diye, it is 12 meter by 16 meter. So, suppose this is 12 meter, width and length is 16 meter. Is to have a pedestrian pathway installed all around it. Okay. तो चलो उसके ऑल अराउंड इट एक पाथवे बना देते हैं. इज इट क्लियर? राइट राइट. सो हियर दिस इज हाउ अप्रोक्सीमेट वी विल गेट अवर पाथवे. राइट, जिसकी विथ सभी जगह पे सेम है. ओके, थोड़ी बहुत ऊपर नीचे वो आप समझ सकते हैं कि सेम है. Okay, now Pravalika is not there, right? Pravalika is not attending classes, isn't it? Okay. So now see over here. Twelve by 16 meters is to have a pedestrian pathway installed all around it, increasing the total area to 396 meters square. अब total area को 396 meters square जितना increase हो रहा है, तो वो कितना portion increase हो रहा होगा students? Definitely ये वाला. जब आप वो add कर रहे हो, तो कितना area increase होगा? इतना area increase होगा, isn't it? Please give me some response. Right. So ye area aapko diya gaya, it is 396 meter square. Okay. Sure. Now, what will be the width of the pathway? Ab hame width find karni hai. And you all know, jo bhi hame find karna hai, usko hum assume karte hain x. Right. So suppose width of pathway is
x units. सारी चीजें हमें मीटर में दी गई है, सो वी विल अज्यूम दिस एज x मीटर. ओके, और ये जो एरिया हमारा इंक्रीज हुआ है वो एरिया आपको दिया गया, इट इज 396 मीटर स्क्वायर. 3 + 6 = 9, तो ये भी आपका 11 का मल्टीपल है, अगर इसके बारे में आपको डिटेल में देखना हो तो. ओके, सो लेट अस सी दिस 10m 4.2 क्वेश्चन नंबर 9 और लास्ट क्वेश्चन विथ का कुछ भी अज्यूम कर सकते हैं. चलो, अब 396 एरिया आप कैसे निकालोगे, वो कैसे डिनोट करोगे? अगर मुझे एरिया निकालना है इन टर्म्स ऑफ दिस वेरिएबल एक्स, तो मैं कैसे निकाल सकता हूँ? यहाँ पे मेरे पास दो रेक्टेंगल है, एक आउटसाइड रेक्टेंगल, एक इनसाइड रेक्टेंगल. अगर आउटसाइड रेक्टेंगल में से मैं इनसाइड रेक्टेंगल का एरिया माइनस कर रहा हूँ तो मुझे 396 एरिया मिलेगा, isn't it? Yes, right. टोटल एरिया माइनस एरिया ऑफ गार्डन. सो अब टोटल एरिया या एरिया ऑफ गार्डन मुझे कैसे मिल सकता है? हियर टेल मी, एरिया ऑफ गार्डन, अगर मुझे यहाँ पे एरिया ऑफ गार्डन लिखना है तो क्या होगा? एरिया ऑफ गार्डन विल बी 12 × 16, isn't it? तो 12 × 16 कितना होगा? मीटर स्क्वायर. चलो, अब मुझे आउटसाइड एरिया फाइंड करना है, तो मुझे ये पता है कि विथ इज एक्स एवरीवेयर, राइट? यहाँ पे भी विथ एक्स है, यहाँ पे भी विथ एक्स है, राइट? बिकॉज विथ इज यूनिफॉर्म ऑल अराउंड, यहाँ पे विथ एक्स है. तो जो आउटसाइड रेक्टेंगल है उसकी टोटल लेंथ कितनी होगी? अगर मुझे आउटसाइड, मेरे पास जो आउटसाइड रेक्टेंगल है उसकी टोटल लेंथ कितनी होगी? ये अगर मुझे ये टोटल लेंथ फाइंड करनी है तो ये टोटल लेंथ कितनी होगी? एनीवन? राइट, इनसाइड लेंथ है मेरे पास 12, विथ है मेरे पास x. ओके, समझना. अब 12 में ये विथ दोनों साइड है, लेफ्ट हैंड साइड भी है x, राइट हैंड साइड भी है x. सो अब ये टोटल लेंथ कितनी हो जाएगी? Yes, 16 plus x plus x, 2x. सिर्फ एक x नहीं होगा, दो x होंगे, right? Because 16 तो आपका सिर्फ यहाँ का है, right? समझना यहाँ पे. So 16 आपका बस इतना length है, right? 16 is your length only this much. You have to add x from right hand side as well as you have to add x from left hand side. So your total length will become 16 plus 2x. Is it clear? Right. Suppose वो आपकी capital L है, right? चल, इन द सेम वे इफ आई हैव टू फाइंड विथ और आउटसाइड विथ और विथ ऑफ दिस आउटसाइड रेक्टेंगल और आउटसाइड पाथ, ओके, पूरा एरिया टोटल विथ फाइंड करनी है, तो टोटल विथ कितनी होगी? ये टोटल विथ कितनी होगी? ओके, यस, 12 + 2x. ओके, सो एरिया ऑफ और टोटल एरिया ऑफ टोटल रीजन आई कैन से, सो एरिया ऑफ होल रीजन विल बिकम 16 + 2x = 12 + 2x. इज इट राइट? यहीं पे आप इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, यहीं पे सिंप्लीफाई कर देते हैं. तो 16 पहले मल्टीप्लाई होगा दोनों टर्म्स के साथ, सो 16 + 2x = 12 = यहां पे 16 + 12 = 12 तो है आपका 192. और माफ कर दे भैया, और 32 है. चलो, +2x = 12 = 24. So this is your outside area. अब आपको दिया गया है कि जो एरिया इंक्रीज हो रहा है that area is 396.
So outside area minus area of garden is 396. So here area, or I can say whole area minus area of garden is equal to 396, isn't it? So here whole area is 4x square plus 56x plus 192 minus area of garden. Area of garden is 192 equal to 396. So 192 cancel ho jayega. Okay, 396. So this will become 4x square plus 56x minus 396 equal to 0. And here I can see that 4 can be taken common. Isn't it? So, agar main 4 common le raha hu, so this is x square plus 4 ones are 4, 16, 4 fours are 16, or 14 fours are 56, 9 fours are 36, and again 9 fours are 36 equal to 0. So, this will be x square plus 14x minus 99 equal to 0. Now, factorize 99 such that sum of, or sorry, difference of those factors will become 14. Okay. तो 99 है तो एक तो आपका 11 पहले निकलेगा. ओके, सो इफ यू फैक्टराइज 99, टू फैक्टर्स विल बी 9 एंड 11. 11 और 9 का डिफरेंस 14 नहीं आएगा, सो विल टेक 3 3 3 3 इज अ 9. सो और तो कोई फैक्टर्स नहीं होंगे, तो 33 एंड 3 भी करोगे तो 14 तो डिफरेंस नहीं आ रहा है. ओके, नहीं, होल एरिया 3 नहीं. ओके, हाँ, यस यस यस, इंक्रीजिंग द टोटल एरिया टू 396. ओके, अग्री. सो माय मिस्टेक, सो हियर इंक्रीजिंग द होल एरिया टू 396 आपका टोटल, वर्ड प्ले राइट, मुझे लगा इट इज इंक्रीजिंग एरिया बाय 396, समझ नहीं यहाँ पे. सो इफ एरिया इंक्रीजेस by 396 and area increases to 396, so area increases by 396 का मतलब यह है जो हमने अभी किया, right? कि जिसमें इन दोनों का डिफरेंस आपका 396 होगा. एंड हियर इट इज गिवन एरिया इंक्रीजेस टू 396, तो टू 396 मतलब वो इंक्रीज होके 396 हो गया. So here area of whole will be 396. Okay. So thank you Maurya, Maurya G for correcting me. Okay. So yahan pe ye cheez dhyan rakhe. Okay. Area increases to and area increases by. So itne chote words hain, but they can change whole the question. So your new area is 4x square plus 56x plus 192. Okay. So here your new area, that is 4x square plus 56x plus 192 will become 396. So therefore 4x square plus 56x is equal to 396 minus 192. So therefore 4x square plus 56x is equal to 6 minus 2, 4, 9 minus 9, 0, 3 minus 1, 2, 2, 0, 4. So this will become 4x square plus 56x minus 204 equal to 0. So, now 4 ka common nikalenge. So, if you take 4 as common, x square plus same 14 minus 4 5 is 20 and this is 51. Chalo, 51 ke aise factors nikalo ki minus karke 14 hai, 17 3 is a. Sir, plus 17x minus 3x. So, therefore, x plus 17, x minus 3 equal to 0. So therefore x is equal to 3 or x equal to minus 17. Now here x can't be negative, right? Because it is dimension of one side. So x equal to minus 17 is not possible. So x is equal to 3. And that is what they are asking in the question. Find width of the garden. So is it clear now? Okay. With this mistake, mistakes are good,
right? Or her mistakes kuch na kuch sikha di. So again, this mistakes teaches us read question carefully. Ki ye bi hai ya tu hai. Okay. So always read your question carefully. Agar bi hai to aapko is method se karna hai. Tu hai to aapko is method se karna hai. Okay. So mistake hui, but mistakes aapko एक और टाइप का क्वेश्चन पता चल गया कि अगर बाई वाला क्वेश्चन आता है तो कैसे करना है. राइट, सो ऑलवेज रीड क्वेश्चन केयरफुली. Okay, right. But length or width नहीं पूछा. And what will be the width of pathway? बस आपको यही पूछा है. What will be width of pathway? Width of pathway is x only. Okay, pedestrian pathway की आपको width पूछी है. That's it. Okay, they are not asking you length and breadth. Sure. So, Zain, what are you writing? Everything all right? What happened? ओके, सो चलो आगे बढ़ते हैं. एंड मौर्य वर्धन, व्हाट आर यू डूइंग? सो यहाँ पे सब क्लियर हो गया. शैल वी स्टार्ट 10M 4.3 नाउ? ओके, 10M 4.3 शुरू करें. प्लीज गिव मी सम रिस्पांस. 10M 4.3 शुरू करें. Okay. So 10M 4.3 solve the quadratic equation by completing the square. जैसा मैंने आपको बोला था, हम तीन मेथड पढ़ने वाले हैं. पहली मेथड हो गई आपकी फैक्टराइजेशन. नाउ दिस इज अवर सेकंड मेथड, राइट? आज हमें खत्म करनी है. फिर हम थर्ड मेथड देखेंगे by completing square. And in third method we'll see method of discriminant. Okay. So by completing square. Okay. चलो शुरू करते हैं. तो अब हम कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया हो उसे हम कंप्लीटिंग स्क्वायर कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए मैं एक आपको फॉर्मूला दूंगा. वो फॉर्मूला को हम यूज करेंगे, राइट? और उसी फॉर्मूला से हम आगे बढ़ेंगे एवरी टाइम. ओके, सो आई विल शो यू दिस फॉर्मूला. तो जब भी आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया होगा, आपको वहां से आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि उसमें कौन सी फॉर्मूला में, मतलब कौन सी टर्म में गड़बड़ी है. सो यू ऑल नो दैट इन क्वाड्रेटिक इक्वेशन वी आर हैविंग थ्री टर्म्स. और आपको कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया है, वी आर हैविंग थ्री टर्म्स, ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू जीरो. ओके, अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन में फर्स्ट टर्म, अगर मुझे इसको होल स्क्वायर में कंप्लीट करना है, तो आपकी फर्स्ट टर्म होल स्क्वायर होनी चाहिए, लास्ट टर्म होल स्क्वायर होनी चाहिए. ठीक है, अगर फर्स्ट टर्म एंड लास्ट टर्म आपकी होल स्क्वायर है तो आप सेकंड टर्म को एडजस्ट कर सकते हैं. अगर फर्स्ट टर्म आपकी होल स्क्वायर है तो आप लास्ट टर्म को एडजस्ट कर सकते हैं. लास्ट टर्म आपकी होल स्क्वायर है तो आप फर्स्ट टर्म को एडजस्ट कर सकते हैं. बट आप पूछोगे सर ये सब हम करेंगे कैसे? ओके, सो फॉर दैट यू हैव टू रिमेम्बर दिस फॉर्मूला. ये फॉर्मूला आपको रफ में ही करनी है, ये आपको दिखाने की जरूरत नहीं है. ओके, सो आई विल शो यू हाउ टू डू दिस. राइट, तो ओके, सो लेट मी शो यू दिस फर्स्ट. और उसके बाद जब आप उसको होल स्क्वायर में कंप्लीट करेंगे, होल स्क्वायर में उसे कन्वर्ट करेंगे, फिर आप वहां से उसके रूट्स निकाल सकते हैं. ओके, सो लेट मी शो यू हाउ इट्स डन. ओके, सो जनरली इन मोस्ट ऑफ द केसेस
हम लास्ट टर्म को ही एडजस्ट करेंगे. ओके सो जो भी हम खेलेंगे वो लास्ट टर्म के साथ खेलेंगे. इन मोस्ट ऑफ द केसेस वी विल अज्यूम दैट कि फर्स्ट टर्म आपकी सही जगह पे है, मिडिल टर्म आपकी सही जगह पे है. सो वी विल ऑलवेज एडजस्ट लास्ट टर्म. ओके सो हम लास्ट टर्म को एडजस्ट करेंगे और आगे बढ़ेंगे. अगर हमारी फर्स्ट टर्म परफेक्ट स्क्वायर नहीं है ओके तब भी हम एज्यूम कर लेंगे कि वो परफेक्ट स्क्वायर है. अगर वो 5x स्क्वायर होगी तो हम रूट 5x होल स्क्वायर ऐसा करके लिखेंगे. ओके सो हियर विल फॉलो दिस मेथड. योर लास्ट टर्म इज इक्वल टू मिडल टर्म होल स्क्वायर बाय 4 इनटू फर्स्ट टर्म. ओके सो हियर दिस इज योर फर्स्ट टर्म, दिस इज योर मिडल टर्म, दिस इज योर लास्ट टर्म. सो हम सबसे पहले लास्ट टर्म फाइंड करेंगे और फिर वो लास्ट टर्म की मदद से हम पूरा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे. अब आप बोलोगे सर इसमें कुछ पता नहीं चला, इसकी मदद से हम कैसे करेंगे, तो वो मैं आपको बताऊंगा. वो मैं अभी आपको कितना भी समझा लूं उससे पता नहीं चलेगा, जब मैं उसका क्वेश्चन कराऊंगा तभी पता चलेगा. ओके सो लेट अस सी इट्स क्वेश्चन. ओके फिर वहां से अगर जरूरत पड़ी तो हम एक जनरल फॉर्मूला भी लिखेंगे, बट पहले सिर्फ इतना देखते हैं. चलो टेन एम 4.3 इन क्लास एक्सरसाइज लेवल 1 क्वेश्चन 1 लेट अस बिगिन. सो इन क्लास एक्सरसाइज क्वेश्चन 1 If we arrive at the equation of the form x minus a whole square minus b square equal to 0 by solving any given quadratic equation, then the roots are x equal to a plus b and x equal to a minus b state true or false. तो चलो देख लेते हैं. So ये वही चीज है, हम completing square में convert करेंगे, उसके बाद हर एक quadratic equation आपका इसी term में convert हो जाएगा. ठीक है, अब यहाँ से हम इसका solution कैसे find कर सकते हैं समझना. सो आइदर आप यहाँ पे a माइनस बी ए प्लस बी की फॉर्मूला यूज कर सकते हैं या माइनस बी स्क्वायर को पहले उधर ले जाएं. सो वॉट एवर यू कैन फील कंफर्टेबल, इट इज ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर. चलो ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर के फैक्टर्स क्या होते हैं स्टूडेंट्स, ए माइनस बी ए प्लस बी. ओके सो दिस विल बिकम एक्स माइनस ए माइनस बी एक्स माइनस ए प्लस बी इज इक्वल टू जीरो. सो देयरफॉर एक्स माइनस ए माइनस बी इक्वल टू जीरो और x minus a plus b equal to 0. So in this case, our x will be equal to a plus b or x will be equal to a minus b. So ho gaya. So it is true. And this is what they were asking in the question. Right? Ki agar aisa hoga, so what will be true or false? So is it clear now? Right. Jaye question number 2 pe. Right. Ab question number 2. So in question number 1, yes, it is true. So let us see question number 2. In question number 2, they are saying solve the following quadratic equation by completing the square. Square method ko complete karke hame khatam karna hai. So your first question, 4x square minus 9 equal to 0. Okay, ab ye to already completing the square hi hai. Hum direct yahan pe x square minus a square ki formula use kar sakte hain. Right, here there is no middle term. So directly hum isse factorize kar sakte hain. This will be your 2x whole square minus 3 whole square equal to 0. Isn't it? 2x whole square minus 3 square. So a square minus b square, it can be written as 2x minus 3, 2x plus 3 equal to 0. Okay. So here 2x minus 3 into 2x plus 3 equal to 0. That means 2x minus 3 equal to 0 or 2x plus 3 equal to 0. So in first case, your 2x is equal to 3. Or here 2x equal to minus 3. So here x is equal to 3 by 2 or x equal to minus 3 by 2. Is it clear now? Please give me some response. Okay. X is equal to 3 by 2 and x is equal to minus 3 by 2. ओके पहले इजी इजी क्वेश्चन से शुरू कर रहे हैं. राइट चलो क्वेश्चन 2 देखें. नाउ x स्क्वायर प्लस 3x प्लस 2 इक्वल टू 0. अब ओरिजिनल मेथड यहां पे अप्लाई होगी. ओके सो x स्क्वायर प्लस 3x प्लस 2 इक्वल टू 0. स्टूडेंट्स प्लीज गिव मी सम रिस्पांस. यू आर नॉट गिविंग एनी रिस्पांस, ओनली फ्यू स्टूडेंट्स आर गिविंग दैट. तो पता नहीं चलेगा कि किसको पता चल रहा है किसको नहीं. ओके So tan m 4.3 x square plus 3x plus 2. Okay. अब ये x square plus 3x plus 2 में हम सबसे पहले क्या करेंगे students? Last term find करेंगे. Okay. So here
What is the formula of last term? अभी मैंने आपको दिखाई last term equal to middle term square by 4 into first term. वो आपको rough में करना है, right? So here last term equal to middle term square by 4 into first term. So this will be equal to middle term is our 3x divided by 4 into first term, that is x square. 3 square, 3 9 square, 3 square is 9, x square divided by 4 x square. ये cancel हो जाएगा. So this will be your 9 by 4. Is it clear? अब ये वैल्यू मैं यहाँ पे रख रहा हूँ. So this equation will become x square plus 3x plus, ये अब आपका 2 है, समझना. It should not be there. वो 2 नहीं होना चाहिए यहाँ पे, वो 9 by 4 होना चाहिए. So what I will do, I'll add and subtract this 9 by 4. Right. So plus 9 by 4 minus 9 by 4 plus 2 equal to 0. Is it clear? ये पता चला मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे लास्ट टर्म को फाइंड किया, राइट, एंड उसको बैलेंस करने के लिए लास्ट टर्म को मैंने प्लस किया और माइनस किया. इज इट क्लियर? ओके, अब जो लास्ट टर्म मैंने फाइंड की है, राइट, उसके साथ ये जो अब आपकी ये तीन टर्म्स बन जाएंगी, दैट इज दिस योर फर्स्ट टर्म, सेकंड टर्म एंड लास्ट टर्म, ये पूरा आपका होल स्क्वायर बनना चाहिए, ए प्लस बी होल स्क्वायर, समझना. तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको फर्स्ट टर्म का स्क्वायर रूट लेना है. फर्स्ट टर्म का स्क्वायर रूट हो जाएगा एक्स. मिडल टर्म से आपको लेनी है साइन. मिडल टर्म अगर प्लस है तो यहाँ पे प्लस आएगा, माइनस है तो माइनस आएगा. और लास्ट टर्म से उसका स्क्वायर रूट लेना है, तो उसका स्क्वायर रूट हो जाएगा 3/2. सो एक्स प्लस 3/2 होल स्क्वायर. चेक बाय योरसेल्फ. एक्स स्क्वायर प्लस 2 टाइम्स एक्स इंटू 3/2, तो 2 कैंसिल हो जाएगा, 3x प्लस 3/2 होल स्क्वायर 9/4. क्या ये स्टेप पता चला? प्लीज गिव मी सम रिस्पॉन्स. ये क्वेश्चन में जो है वो ये स्टेप ही है. ओके, क्या ये स्टेप में पता चला एवरीवन? प्लीज गिव मी सम रिस्पॉन्स. ओके चलो, अब माइनस 9/4 प्लस 2. ओके, उसका हम सिंप्लीफाई करेंगे. ओके, सो माइनस 9/4 प्लस 2 वो हो जाएगा आफ्टर टेकिंग एलसीएम, माइनस 9 प्लस 4 टू जा 8, दैट इज माइनस 1/4 इक्वल टू 0. अब यहाँ पे भी दो रास्ते हैं, आप एक ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर कर सकते हैं. ओके, तो वो नहीं करना है. ओके, सो बाकी का क्या होगा वो दिखा रहा हूँ ना अभी. चलो, अब ये माइनस 9/4 प्लस 2 हो गया आपका माइनस 1/4. अब नेक्स्ट स्टेप में हम माइनस 1/4 को इधर ले जाएंगे ऑन राइट हैंड साइड. सी, यहाँ पे भी मैं ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर की फॉर्मूला यूज कर सकता हूँ, बट आई थिंक वो आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा, कुछ स्टूडेंट्स के लिए कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा. सो एक्स प्लस 3/2 होल स्क्वायर इज इक्वल टू 1/4. ये माइनस 1/4 उधर चला जाएगा, प्लस 1/4. चलो, अब मुझे बताओ, इफ इट इज एक्स प्लस 3/2 होल स्क्वायर, तो अब ये स्क्वायर उस तरफ जाएगा तो क्या होगा? इफ दिस स्क्वायर विल गो टू दैट साइड, इट विल बिकम प्लस और माइनस स्क्वायर रूट, जो हमने फर्स्ट दिन ही समझा था. सो एक्स प्लस 3/2 will be equal to plus or minus square root of 1/4, isn't it? क्योंकि square उस तरफ जाएगा तो दो ऑप्शन होंगे आपके पास, plus or minus square root 1/4, not only square root but plus or minus square root. So it is equal to plus or minus half. And if it is plus or minus half, then you are having two options. So plus or minus. So here x plus 3/2 can be equal to 1/2 or x plus 3/2 can be equal to minus 1/2. So either वो plus 3/2 होगा या minus 3/2 होगा. So in first case you will get x is equal to half minus 3/2, 1 minus 3, that is minus 2, minus 2/2, minus 1. This will be your one possible answer. And here plus 3/2 वहाँ पे जाएगा, minus 3/2, minus 1/2, minus 3, minus 1, minus 4/2, minus 2. So x is equal to minus 1, x is equal to minus 2. Is it clear? ये दो आंसर आएंगे. सो मौर्य वर्धन, चेक योर आंसर वंस अगेन. आई एम रिपीटिंग दिस क्वेश्चन फ्रॉम फर्स्ट स्टेप, राइट, पहले से रिपीट कर रहा हूं, समझना. ओके, सो दिस इज न्यू मेथड फॉर एवरीवन. सी, कंप्लीटिंग द स्क्वायर.
So this is our quadratic equation x square plus 3x plus 2 equal to 0. So मैंने initially आपको समझाया कि what we will do is first term last term find करेंगे, last term will be middle term whole square by 4 into first term. और उसके बाद आप simplify करोगे तो आपको ऐसा form मिल जाएगा. वो simplify कैसे करना है, तो ये last term आप जो find करोगे वो यहाँ पे plus और minus करनी है, right? वो आपको add करनी है और subtract करनी है. और you can add on both sides. You can add